पानी तो लिया था यार। कुदरती गैस है आंदे ने नहीं रोकनी चाहिए, रोकना वा नहीं रोकदी छुट जाती है। टट्टी नहीं कराई निकल जा तू। Another day, another। हाँ मैं ही हूँ, घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं ही हूँ। तो यार सारे सवालों के आपके जवाब देता हूँ, जितने भी सवाल हैं सबके जवाब देता हूँ कि आखिर क्या वजह पड़ के, क्या रीज़न, क्या मजबूरी आन पड़ी कि मुझे ये करवाना पड़ा। तो सारे सवालों के जवाब देता हूँ। उससे पहले मैं इंट्रो कर लूँ। अनदर डे, अनदर मॉर्निंग, अनदर वाइब्स, वेलकम बैक हो गया अनदर प्रैंक वीडियो के अंदर। सीरियसली बताओ, इतनी बुरी भी लुक नहीं लग रही जितना मेरे घर वालों ने मुझे बोल दिया कि भाई ये क्या करवा लिया। मैं हो गया हूँ ना घर में जलील, तो इसके बाद अब मैं वैसे भी चेंज कर रहा हूँ ये लुक, मैं ये भी उतरवा दूंगा। तो वैसे क्लीन शेव में तो घर वाले देखा हुआ पहले भी, और वो थोड़ी नॉर्मल है। बाकी बियर्ड में तो अलग ही लुक होती है, वो आप लोगों ने पिछली वीडियोस में वगैरह में देखा होगा। थोड़ा सा आपको सीन समझा देता हूँ कि आज का प्रैंक है क्या। और वैसे तो आपको पता चल गया होगा जो मैंने स्टार्टिंग में वीडियोस लगाई हैं। वैसे ही मैंने प्रैंक पहले कभी यूट्यूब पे देखा नहीं है कि किसी ने अपने घर पे किया हो। वैसे तो आई थिंक मैं फर्स्ट होऊंगा, या शायद पहले भी किसी ने किया हो, या पता नहीं, मैंने नहीं देखा, तो उस हिसाब से मैं बोल रहा हूँ। तो भाई प्रैंक करना बहुत मुश्किल था, मेरे लिए बहुत मुश्किल था कि भाई ये सब सोचना भी और करना भी। खैर लेकिन मुझे ये था कि भाई चस आनी चाहिए, अगला जो बंदा देख रहा है उसको चस आनी चाहिए कि भाई क्या बना दी जी। दूसरी चीज़ मैं ये भी बता देता हूँ कि इसके पीछे करवाने में कोई खास रीज़न नहीं थी, बस थोड़ी सी लुक चेंज की जाए, जिस वजह से मैंने थोड़ी सी अपनी लुक चेंज किया। और यार ये मेरा सेकंड प्रैंक होगा अपने बाइक के ऊपर। इससे पहले मैंने एक प्रैंक की वीडियो डाली हुई, अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो वो भी जाकर देख लेना। 6K के करीब व्यूज़ होने वाले हैं उस पर, वो भी अच्छा खासा चला था। टिकटॉक वालों यार लव यू, टिकटॉक पे जो वीडियो चलती है ना, मतलब टिकटॉक पे काफ़ी अच्छी वीडियो चलती है। तो अगर टिकटॉक वालों आप देख रहे हो तो इसमें मैं पूरी खैर टिकटॉक वालों एक चीज़ आपको बता दूँ, ये प्रैंक पूरा इस वीडियो पे अगर आप ये देख रहे हो भी तो ये पूरा प्रैंक टिकटॉक पे अपलोड नहीं होगा। आपको यूट्यूब पे सर्च कर लेना अली बाबू व्लॉग्स, वहाँ पे आपको ये पूरा प्रैंक मिल जाएगा। तो वहाँ पे जाके आप लास्ट में देखना। टिकटॉक पे तो मैं इसलिए डालता हूँ कि यहाँ से ऑडियंस यूट्यूब की तरफ लेके जाऊँ। तो अगर आप लोगों ने ये प्रैंक कभी देखा है तो ये पूरा नहीं है, तो जाके आप यूट्यूब पे मेरे चैनल पर आना और लास्ट में देखना। तो लाइक लास्ट में कर देना, अगर मज़ा आया तो लाइक लास्ट में कर देना, और कमेंट भी लास्ट में करके जाना कि भाई और ऐसे प्रैंक करने चाहिए और कैसा था ये वाला प्रैंक। क्योंकि यार एक अलग लेवल पे चीज़ की है, तो थोड़ा सा स्पेशल फील करवा दो कि भाई मज़ेदार था। तो इसलिए वीडियो को लाइक लास्ट में करके जाना और कमेंट भी लास्ट में करके जाना, और चैनल को सब्सक्राइब भी करके ही जाना। तो यार प्रैंक के लिए मैंने ये कमरा लगाया क्योंकि इसमें अक्सर आके मेरा बड़ा भाई बैठता है, तो उसको वैसे भी बिठा देंगे यहाँ पे किसी ना किसी तरीके, अगर कहीं और जाकर बैठ भी गया तो ये एक जगह जहाँ पे हम कैमरा इजीली सेट कर सकते हैं, यहाँ पे रख सकते हैं। तो यहाँ पे उसको किसी तरीके बिठा देंगे। उसको भी अभी थोड़ी देर तक मैं उसको कॉल करता हूँ कि भाई सब कहाँ पे हो, क्योंकि मेरे ख्याल से वो अभी बाहर गया हुआ है। तो जैसे ही उसको कॉल करके पूछ लेते हैं कि जैसे उसने आना होगा फिर कैमरा एंगल सेट कर देंगे। और प्रैंक आप लोगों को पता चल गया वो क्या, मैं नाम नहीं लेना चाहता तो ऐसे बता देता हूँ। इसी जिसके बगैर प्रैंक बिल्कुल पॉसिबल नहीं हो सकता था, और मुझे वो ढूंढने में काफ़ी टाइम भी लगा था, और उसके बगैर वैसे भी प्रैंक पॉसिबल हो नहीं सकता था। तो वो ये चीज़ है, ये एक छोटा स्पीकर है। अभी मैं बैंड चेंज करता हूँ और इसकी बैक साइड पे ये स्पीकर जाएगा, और इसकी वजह से ही हम प्रैंक पॉसिबल कर सकेंगे। क्योंकि मोबाइल में मैंने कुछ साउंड कर लिए हैं फार्टिंग वाले, तो जैसे ही ये बैक पे रखूँगा उसके पास बैठूंगा तो मैं मोबाइल यूज़ करता हूँगा, तो उसको शक भी नहीं होगा कि भाई क्या सीन हो रहा है। तो इसलिए ये मैंने रख लिया कि भाई ओरिजिनल आवाज़ लगे कि भाई बाकी लगा हुआ है, कर रहा है कुछ ना कुछ तो असल हो रहा है। मुझे ये आइडिया इसलिए आया था, यूनिवर्सिटी में हमारे पास इससे एक छोटा सा स्पीकर था, इससे छोटा सा थोड़ा सा, वो हमने रख के ना वो काफ़ी शुगर लगाया था। अगर वुडी मुझे मिली तो मैं आपको साथ लगा दूंगा। गंदा अली क्या कर रहा है? हॉस्टल में बैठ के हमने काफ़ी शुगर लगाया था, उससे मुझे आइडिया है कि भाई घर पे करते हैं ये सीन। The next day. यार सीन का हाँ ये भी मैं ही हूँ। वो अपनी मुझे देख के मेरे घर वाले बच्चे डांट रहे थे मेरे से, इसलिए मैंने फिर ये भी चेंज कर लिया। तो यार मुझे पता है कि बहुत बुरा लगा हूँ, ये है कि कल पॉसिबल नहीं हो सकता था। मैंने उससे कॉल की थी लेकिन वो कहता है कि भाई मैं कहीं दूर निकला हूँ, और वो रात को काफ़ी लेट आया था, फिर वो सीन बन नहीं सका था। अभी वो बाजार गया है तो उससे मैं कॉल करता हूँ, पूछता हूँ कि भाई कब तक उसने आना, फिर उस हिसाब से हम कैमरा सेट कर लेते हैं। तो यार मज़े का सीन मैंने ये किया है कि ये आप देख सकते हैं कि क्या लग रहा है, ये आपको पता ही होगा। तो ये मैंने इससे बनाया, मैंने कहा यार मज़ा आएगा मतलब ये, और ये मैं पॉकेट में रख लूँगा पीछे कोई छोटा सा शॉपर रख के, तो ये बड़ी चस करवाएगा। क्या बढ़िया था गुरु। तो यार ये देख सकते हो कि सही वाला वही लग रहा है जैसे मैंने सोचा था। बाकी मतलब फील नहीं हो रहा कि कुछ नकली है। बाकी ये बीच से धो लेते हैं और उसको कॉल करते हैं कि भाई आ जाओ घर वापस, सीन हम अपना स्टार्ट करते हैं। पूछ लेते हैं ना कब तक आना उसने। तो यार अब उसको कॉल कर लेते हैं और बुला लेते हैं उसे घर पे, और उसको मैं नंबर निकाला हुआ है वैसे,
उसको कॉल कर लेते हैं हम कि भाई साहब आ जाओ। अल्लाह करे व्हाट्सएप पे हो ऑनलाइन। मेरे को बैलेंस भी नहीं आएगा। ओ हो गया हो गया हो गया। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो चलो एक तो पाकिस्तान का नेट। हेलो हाँ जी हाँ जी अब कितने में? ते यार मैं जरा बाजार आया खैर होए ओ यार वो ना पेट बड़ा खराब होया ते घर आ जरा थोड़ी देर बाइक चाहिए है। दूसरी बाइक कितने है दूसरी गई है ज़रा वो अबू लैग गए ने ते वो बाइक चाहिए है ज़रा घर आ जा जल्दी। बहुत ख़राब होया पेट बड़ा ख़राब होया। सर मान आ जा जल्दी आ जा मैं इंतज़ार कर रहा 10 मिनट तक हूँ। आ जा आ जा। यार अभी सीन ऐसा कि कैमरा एंगल सेट हो चुका है और वो भी आने वाला होगा और शर्ट मैंने चेंज कर लिया है और बाकी ये है कि मोबाइल में ऐप भी कर लिया फाट वाला और ये स्पीकर भी रख लेते हैं और मोबाइल तो अपना सेट हो चुका है फाइनली। बड़ी मेहनत लगी तो बाकी अब प्रैंक को स्टार्ट करते हैं। जब तक वो नहीं आता हम कनेक्ट वगैरह करके पीछू पे रख लेते हैं ये और वेट करते हैं तब तक उसके आने का। 2000 years later. सामने हाँ बता यार याद तो चल गया चल अभी तो साढ़े ਵਿੱਚ ਹੀ ਲੱਗੀ ਆ ਥੋੜਾ ਜਲਦੀ ਜਾ ਤੇ ਜਲਦੀ ਆ यार मेरे को नहीं जान होना मैं जवाब आंदा मैं भेजना मेरा वाकई पेट बड़ा खराब हो गया मेरे को जान नहीं होना जवादी आंदा पर ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਜਵਾਬ मेरे ख्याल ਨਾਲ बाहर ही गया किते ਫੋਨ ਕਰ ਉਹਨੂੰ ਕੀਤਾ ਫੋਨ ਉਹ ਆਂਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਭੇਜਣਾ ਉਹਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਕੁੜੀਆਂ ਉਧਰ ਹੀ ਕਿਚਨ ਜੀ ਯਾਰ ਉਹ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਰੋਟੀ ਦੇ ਅੱਜ ਸਵੇਰ ਦਾ ਮੈਂ ਨਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਰੋਟੀ ਰਹਿਣ ਦੇ ਲੈ ਯਾਰ ਚੱਲ ਮੈਨੂੰ ਲਿਆ ਦੇਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹ ਰੋਟੀ ਇੱਕ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ ਦੇ ਉਹਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਲਿਆਣਾ ਜਰਾ ਜਲਦੀ ਦੇ ਪਾਣੀ ਠੰਡਾ ਵੇਖੀ ਤੇ ਤੂੰ ਯਾਰ ਉਹਨੂੰ ਜਰਾ ਜਲਦੀ ਫੋਨ ਕਰ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਹੈ ਪਰ ਮੋੜ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਟੀਵੀ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਿਆ ਮੈਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਦਾ ਹੀ ਮੋੜ ਲੱਭਣਾ ਪਿਆ ਤੇ ਯਾਰ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਤੇਰੇ ਆ ਜਾ ਕੇ ਮਾਰ ਬਾਹਰ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਕੇ ਤੇ ਆਪੀ ਜਾ ਕੇ ਦਵਾਈ ਲੈ ਕੇ ਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਸੁਬਾਹ ਕਰਦੀ ਰਾਤ ਦਾ ਯਾਰ ਕਾਦਾ ਦੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੁਬਾਹ ਦੇ ਨਿਕਲੀ ਜਾਣ ਦੇ ਤੂੰ ਨਾ ਦੇ ਹੈ ਜਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਦਵਾਈ ਯਾਰ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਖੁਦ ਫੋਨ ਕਰਾਂ ਤੇ ਦਿੱਤਾ ਆ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਯਾਰ ਪਾਣੀ ਤੇ ਲਿਆ ਦੇ ਯਾਰ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ ਪੈਸੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਰੋਟੀ ਖਾਣਾ ਤੂੰ ਮੂੰਹ ਇਦਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢ ਛੜਾ ਉਧਰ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿ ਉਧਰ ਜਾ ਕੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਕਿੱਧਰ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਣੀ ਮੈਂ ਲੇਟਾ ਕਿੱਧਰ ਬਵਾਂ ਕਿੱਧਰ ਨਿਕਲੀ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਕਿਆ ਪਲਾ ਟੁੱਟ ਜਾ ਅਰੇ ਯਾਰ ਰੋਟੀ ਹਰਾਮ ਕਰਨ ਲਿਆ ਮੇਰੀ ਤੂੰ ਤੇਰਾ ਕਦੀ ਪੇਟ ਨਹੀਂ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਤੇਰਾ ਕਦੀ ਪੇਟ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਖਰਾਬ ਹਜੇ 14 ਹਾਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਪੇੜ ਦਾ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਚ ਜਾ ਵੜ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਤੇ ਪਾਣੀ ਲਿਆ ਕੇ ਦੇ ਤੂੰ ਜਾ ਦਵਾ ਹੋ ਜਾ ਕੇ ਦਵਾਈ ਲੈ ਗਿਆ ਪੇਟ ਤੇਰਾ ਚਰਤੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਭਾਈ ਹਲਾ ਯਾਰ ਮਰਨ ਆਇਆ ਬੜੀ ਪੈੜੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਇਹ ਜਦੋਂ ਤੇਰੇ ਲਾਣਾ ਉਦੋਂ ਨਿਕਲਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਲਾਂਤੀਆ ਪਤਾ ਟੁੱਟ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਰੋਟੀ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਜਾ ਕੇ ਦਵਾਈ ਲੈ ਗਿਆ ਮਾੜੇ ਐਡੀ ਭੈੜੀ ਬੋਲ ਤੇਰੇ ਪੱਦ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਖਾ ਦੀ ਮੇਰਾ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਹੁਣ ਚੱਲ ਖਾ ਲੈ ਮੈਂ ਸਾਈਡ ਤੇ ਬੈਠਾ ਖਾ ਲੈ ਜਾ ਯਾਰ ਨੂੰ ਫੋਨ ਤਾਂ ਹੂੰ ਜਾ ਕਰਨਾ ਨਾ ਕਰਨਾ यार अल्लाह ਨੂੰ ਹੀ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ ਪਏ ਕੁਦਰਤੀ ਗੈਸ ਹੈ ਆਂਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਰੋਕਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਰੋਕਣਾ ਵਾ ਨਹੀਂ ਰੁਕਦੀ ਛੁੱਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਯਾਰ ਉੱਠ ਕੇ ਦੂਜੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਟੁੱਟ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆਣ ਲਿਆ ਅੱਗੇ ਤੇ ਭੈਣ ਹਾਸਾ ਪਿਆ ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਪਿਆ ਉਹ ਟੁੱਟ ਜਾ ਜਾ ਕੇ
यार मैं वो पूछना सी कि किहड़े डॉक्टर कोल जावां ਤੇ ਤਾਂ ਹੋਇਆ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੂੰ ਅੱਜ ਓਏ ਉੱਠ ਓਏ ਤੂੰ ਆਪਣੇ टट्टी नहीं भाई ਓਏ ਬੜਾ ਕਰ ਨਿਕਲ ਜਾ ਤੂੰ ਹੱਥ ਲਾ ਹੋਰ ਛੜੀ ਆ ਹੈਲੋ ਹਾਂ ਲਗਾ ਯਾਰ चस सही कि नहीं फिर सच बताना चस सही है कि नहीं क्या बात है सर यार आज की प्रैंक वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं अच्छा खासा गुस्सा कर गया था वो मैं कहा चलो यार गुस्सा करना है तो कर हूं तो वीडियो बन गई है अभी तक तुम लोगों ने कमेंट नहीं किया और वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਉਹਦੀ ਕਸਮ खुद वेख लो ਉਹਦੇ ਨਾਲ प्यार है जी कि नहीं है और ਤੁਹਾਨੂੰ वेख लो तुसी तो खैर यार मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट लास्ट भी कर देना कुछ भी कर दो आज तो मिलते हैं आपको फिर नेक्स्ट